हेलो बच्चों, आज देखो हम जानेंगे बर्ड्स के नाम और पक्षियों का नाम। और क्या जानेंगे बच्चों, देखो कलर के नाम। वीडियो चलो शुरू करते हैं। ये है ग्रीन कलर, ये है बच्चों येलो कलर, ये है देखो रेड कलर, ये है ब्लू कलर। बच्चों ये है गोल्डन कलर। चलो बच्चों, आज हम लोग बर्ड्स के नाम और पक्षियों का नाम इंग्लिश और हिंदी में जानते हैं। Swan is W A N। Swan मतलब हंस। Crow C R O W। Crow मतलब कौवा। Nightingale N I G H T I N G L E। नाइटेंगेल मतलब बुलबुल। काइट K I T E। काइट मतलब चील। पैरेट P A R R O T। पैरेट मतलब तोता। चलो बच्चों, मेरे साथ फिर से बर्ड्स के नाम और पक्षियों के नाम रिवाइज करो। Swan is WAN, Swan मतलब हंस। Crow CROW, Crow मतलब कौवा। Nightingale NIGHTINGALE, Nightingale मतलब बुलबुल। Kite KITE, Kite मतलब चील। Parrot PARROT, पैरेट मतलब तोता। वीडियो अगर अच्छा लगे तो आपको करना है लाइक एंड सब्सक्राइब। नेक्स्ट वीडियो पे चलो बच्चों मिलते हैं। बाय बाय।